हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है इब्राहिम और मैं गो ट्रांसक्रिप्ट की एक और नई वीडियो के साथ आपको अपने चैनल में वेलकम करता हूँ। आज की इस वीडियो में गो ट्रांसक्रिप्ट ने कुछ क्वेश्चंस और ऑडियो जो है वो नई अपडेट की है अपनी वेबसाइट पे। तो आज उसी को हम लोग सॉल्व आउट करेंगे, MCQ सेक्शन को भी और ऑडियो सेक्शन को भी। तो टाइम वेस्ट किए बगैर अपने पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, व्हाट शुड यू डू विद कर्स वर्ड्स। तो गाइज, आपने जैसे मैंने यहाँ पे गाइडलाइंस ओपन की हैं, आपने यहाँ पे गाइडलाइंस ओपन कर लेनी है। तो कर्स वर्ड्स के लिए हम देखते हैं गाइडलाइंस में हमारे लिए क्या रूल है। इफ़ देर आर कर्स वर्ड्स इन द ऑडियो, ट्रांसक्राइब दैम वर्ड फॉर वर्ड। तो राइट ऑप्शन यहाँ पे है हमारे पास ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इट इज़ अ प्रॉब्लम दैट नीड्स टू बी डेल्ट with. Third question है, if there is a comment next to the audio file saying please use the embedded time or burn in time, what do you have to do? तो यहाँ से हम लोग embedded time के लिए जाके गो ट्रांसक्रिप्ट की गाइडलाइंस में देखते हैं कि हमारे लिए यहाँ पे क्या है। If there is comment next to the audio file saying please use the embedded time or burn in time, you will need to download the file in order to watch the video and use the correct time. तो इसके अकॉर्डिंग हमारे पास यहाँ पे राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन बी। फोर्थ क्वेश्चन है, व्हाट शुड ए करेक्ट सेंटेंस लुक लाइक। तो उसके लिए हमारे पास ये आएगा जी, ये फुल वर्बिटम का क्वेश्चन है। बाय द वे, दे लुक मी टू द हॉस्पिटल 2 weeks ago, दे टुक मी टू द हॉस्पिटल 2 weeks ago, डबल डैशेज नो 4 weeks ago। चेंज ऑफ थॉट है, चेंज ऑफ थॉट जो है वो डबल डैशेज के साथ आती है फुल वर्बिटम में। रिगार्डलेस है वर्बिटम के टाइप के अलावा, बट ये चेंज ऑफ थॉट है। मैं आपको दिखा भी देता हूँ यहाँ पे चेंज ऑफ थॉट। ये है जी, यूज डबल डैशेज व्हेन देयर इज अ चेंज ऑफ थॉट। उन्होंने ये यहाँ पे एग्जांपल दी हुई है, आई वेंट टू द बैंक ऑन ट्यूब थर्सडे नो फ्राइडे, राइट। तो ये इसका राइट आंसर यहाँ पे बनता है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फुल वर्बिटम डज नॉट इंक्लूड। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट है, बाकी फॉल्स स्टार्ट स्टर्टर्स, फिलर वर्ड्स, स्पीच एरर्स, स्लैंग वर्ड्स और रेपिटेशन सब कुछ इसमें फुल वर्बिटम में इंक्लूडेड है। व्हाट इज द करेक्ट फॉर्मेट ऑफ द वेबसाइट। बहुत सिंपल है, ऑप्शन ए राइट है यहाँ पे। व्हाट आर द बेसिक रूल्स टू अप्लाई व्हाइल ट्रांसक्राइबिंग एन ऑडियो फाइल। ठीक है जी, बेसिक रूल्स हम लोग जाके देख लेते हैं क्लीन वर्बिटम में। ये आगे क्लीन वर्बिटम, यहाँ पे आप नीचे आएंगे मेजर रूल्स में। तो यहाँ पे आपको मिलेगा एवरी सेंटेंस शुड स्टार्ट इन द बिगिनिंग ऑफ द एवरी सेंटेंस शुड बी कैपिटलाइज। तो यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। और एक ये भी है, लॉन्गर स्पीचेस शुड बी सेपरेटेड इनटू स्मॉलर पैराग्राफ्स। ऑप्शन ए और ऑप्शन सी यहाँ पे हमारे पास राइट है। ठीक है जी, लॉन्गर पैराग्राफ का भी मैं आपको दिखा देता हूँ। Longer speeches should be separated into smaller paragraphs, right? 8th question है, the correct forms of affirmation for full verbatim is for are। यहाँ पे आप दोबारा से हम लोग जाएंगे गाइडलाइंस में और हम लोग वहाँ पे जाके देखेंगे जी अफर्मेशंस की कौन सी जो है फॉर्म्स वो हम यूज़ कर सकते हैं। ये फॉर्म्स हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं फुल वर्बिटम में अफर्मेशन की जो फॉर्म्स। तो इसमें जो हमारे पास राइट ऑप्शन है ए, बाकी ये बी और सी दोनों इनकरेक्ट। नेक्स्ट सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, इस व्हाट इज ट्रांसक्रिप्शन। तो ये क्वेश्चन भी पुराना है और इसका आंसर यहाँ पे हमें मिलेगा, ट्रांसक्रिप्शन सर्विसेज विच मीन्स दैट वी कन्वर्ट ऑडियो एंड वीडियो फाइल्स इनटू टेक्स्ट। तो राइट ऑप्शन हमारे पास है ऑप्शन सी, ट्रांसक्रिप्शन इज द प्रोसेस ऑफ कन्वर्टिंग स्पीच इन एन ऑडियो और वीडियो फाइल इनटू रिटन टेक्स्ट। 10th क्वेश्चन है, हाउ टू नोट ए सिग्निफिकेंट पॉज इन द स्पीच। तो सिग्निफिकेंट पॉज के लिए हम लोग देख लेते हैं जी कि उसका रूल क्या है हमारे पास। उसका रूल है जी, पॉज शुड बी इन द बोल्डेड फॉर्म, जैसे स्पीकर लेबल बोल्ड फॉर्म में होता है विद एग्जैक्ट टाइम स्टैम्प। और जो फर्स्ट इसका लेटर होगा वो होगा लोअर केस में और ब्रैकेट्स हमने यूज़ करनी है
ये वाली, ठीक है जी। तो यहाँ पे हमारे पास राइट ऑप्शन है, पॉज इज स्लाइटली ओनली इफ इट इज़ नॉट शॉर्टर देन 10 सेकेंड्स, इट इज़ मार्क्ड एज पॉज, और टाइम स्टैम्प आ जाएगा विद द करेक्ट टाइम स्टैम्प, ठीक है। तो यहाँ पे भी वो वही कह रहा है कि जी 10 सेकेंड से कम नहीं होना चाहिए। जब आप पॉज का टैग लगा रहे हैं तो मेक श्योर कि जो पॉज आया, जो गैप आया है स्पीच के दौरान, वो 10 सेकेंड से कम नहीं है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चंस हमने कर लिए हैं जी सारे सेलेक्ट। तो चलते हैं हम आज की अपडेटेड ऑडियो की तरफ। उससे पहले मैं ज़रा म्यूट कर लूँ स्पीकर को। ओके, हियर वी गो। तो ये आज की है हमारे पास अपडेटेड ऑडियो, जिसको मैंने अभी किया है ट्रांसक्राइब। इट टुक मी अबाउट 3 आवर्स। सिंपल है बट इट इज़ सब्जेक्टेड टू मेक चेंजेस। आप लोग कम्प्लीटली इस पर रिलाई मत कीजिएगा। नए जो मैंने आज चीज़ एक और देखी है वो ये है जी, बहुत सारे लोगों का एक क्वेश्चन आता था एंड ऑफ ऑडियो आपने लिखना है या नहीं लिखना। तो ये देखें जी, एंड ऑफ ऑडियो का टैग हमारे पास यहाँ पे है अवेलेबल। ओके, तो एंड ऑफ ऑडियो का टैग लगाएंगे और ये क्लीन वर्बिटम है, ये एग्जांपल दी हुई है उन्होंने क्लीन वर्बिटम की। और जो टाइम स्टैम्प है, जब आप फ़िलहाल तो ये देखें, काफ़ी लोग क्वेश्चन करते हैं कि टाइम स्टैम्पिंग नहीं किया आपने। द टेस्ट जॉब नीड्स टू बी डन इन क्लीन वर्बिटम विदाउट टाइम स्टैम्पिंग। ओके, तो इसलिए टाइम स्टैम्पिंग इसमें नहीं की। लेकिन जो टैग्स हम लोग इसके अंदर यूज़ करेंगे सेंटेंसेस में जो आते हैं, फॉर एग्जांपल हो गया इनऑडिबल है, अनइंटेलिजिबल है, क्रॉस टॉक है, उसके लिए हम लोग उसके साथ उसका एग्जैक्ट टाइम स्टैम्प जो है वो भी मेंशन करेंगे, ठीक है। तो ये है जी हमारे पास इसकी एग्जांपल क्लीन वर्बिटम की, राइट, ये आप देख सकते हैं। और लास्ट पे उन्होंने एंड ऑफ ऑडियो का टैग दिया हुआ है। नेक्स्ट है हमारे पास फॉर्मेटिंग की। अब टाइम स्टैम्प की उसको फॉर्मेट हम लोगों ने कैसे करना है, जब हम रियल टेस्ट जॉब्स करते हैं तो उसको कैसे फॉर्मेट करते हैं। तो ये है जी, पहले टाइम स्टैम्प आता है एग्जैक्ट, उसके बाद नाम स्पीकर लेबल आता है, ये चीज़ें बोल्ड होनी चाहिए, और उसके बाद फिर हम लोग सेंटेंस जो है वो यूज़ करते हैं या स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ये देखें जी, क्रॉस टॉक के साथ हमारे पास हम टाइम स्टैम्प यूज़ करेंगे, इनऑडिबल के साथ भी हम लोग यूज़ करेंगे। बाकी ये लिंक्स मैं आपको अगर कहेंगे तो दे दूँगा इनको पढ़ने के लिए। यू गाइस कैन गो थ्रू इट, आपके लिए अच्छा है। तो स्टार्ट करते हैं जी और चेक करते हैं यहाँ पे हम लोगों ने क्या क्या मिस्टेक्स की हैं आपके साथ, उसको मैं ठीक करने की कोशिश करता हूँ। और उससे पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि आप लोगों ने इस फॉर्मेट में हमेशा से स्टार्ट करना है अपनी ट्रांसक्रिप्शन को। और This audio एक और क्वेश्चन भी आता है मेरे पास कि ये वाला जो है, दिस ऑडियो इज़ यूज फॉर ट्रांसक्राइबर टेस्ट एट गो ट्रांसक्रिप्ट, तो ये लिखना है या नहीं लिखना। तो ये जी जनाबे वाला बिल्कुल नहीं लिखना, ठीक है, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप लोगों ने लिखना है तो बेशक लिखें, वो उससे मुझे कोई मसला नहीं है। आप लोगों ने अपनी अंडरस्टैंडिंग के अकॉर्डिंग इसको लेके चलना है। मैं सिर्फ आपको यहाँ पे आइडिया दे रहा हूँ, मैं आपको गारंटी नहीं दे रहा कि आप बिल्कुल मेरा कंटेंट फॉलो करेंगे तो आप पास हो जाएंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं जी और मिस्टेक्स भी देखते हैं क्या क्या है। अब ये इसको स्पीकर लेबल भी देखेंगे, अगर स्पीकर लेबल आता है तो हम उसको मेंशन करेंगे। this audio is used for the transcriber test at GoTranscript. Hi, this is Christine. I'm interviewing Steve about a यहाँ पे जी हमें उसका नाम अभी पता चला, तो यहाँ पे स्पीकर 1 आएगा, ठीक है। about a property स्पीकर 1 लगा के यहाँ पे हमने इसको कर दिया बोल्ड। about a property line dispute he's having with one of our Transcriber test at GoTranscript. Hi, this is Christine. I'm interviewing Steve about a property line dispute he's having with one of our neighbors. Steve, how are you doing tonight? I am frustrated, frazzled, bedazzled, and worn out. ओके, तो यहाँ पे हमें पता चल गया जी, जो हमारे पास है स्पीकर उसका नाम है स्टीव, तो हम यहाँ पे लिखेंगे स्टीव और इसको हम लोग कर देंगे जी बोल्ड, ठीक है। Worn out. Well, I'm very sorry to hear that. Would you like to
स्पीकर्स को जो है वो मैं एंड पे लेबल कर दूंगा, वीडियो लंबी ना हो जाए इसलिए मैं इसको ज़रा सिर्फ जो ऑडियो है उसको और मिस्टेक्स निकाल रहा हूँ इसमें से. Just tell us in brief what the issue is. Bedazzled and worn out. Well, I'm very sorry to hear that. Would you like to just tell us in brief what the issue is with the property line dispute? Well, the new owner of the property wants to build a wall too close to my buildings and undercutting the property line with his trench, and ultimately was going to want to try to get us to pay for half. ओके, अल्टीमेटली वाज गोना लिखा हुआ यहाँ पे अगर गोइंग टू के बाद कोमा लगा pay for half of the construction, and ultimately was going to want to try to get us to pay for half of the construction, which would be about $7,500. Wow. In your opinion, what is the, can you summarize your position? यहाँ पे देखें जी, चेंज ऑफ थॉट आ गया है और चेंज ऑफ थॉट के बाद हम लोग ये डबल डैशेस यूज़ करके यहाँ पे हम लोग पहला जो वर्ड है वो कैपिटल लिखेंगे जहाँ तक मैं अंडरस्टैंड करता हूँ, ठीक है. और ये क्लीन या फुल वर्बिटम दोनों टाइप्स के रिगार्डलेस है. Here. This is a ये अनइंटेलिजिबल है तो यहाँ पे हम लोग इसका टाइम देखेंगे जी, एग्जैक्ट टाइम क्या है. यहाँ पे एग्जैक्ट टाइम है 1 मिनट एंड 2 सेकेंड्स. तो करेंगे हम लोग कुछ इस तरह से, यहाँ पे हम लोग इसका टाइम लिखेंगे कितना है जी, 1 मिनट एंड 2 सेकेंड्स. One minute and 1 second. I'm very very sorry. This is a pain in the butt. But I'm making more changes because he's saying what is an offer of payment. That he's saying that the biggest issue will be the decreasing the value of the property. Right. So that's not from Frank's standpoint. That is from the lawyer's standpoint. Okay. And so. यहाँ पे जो क्रिस्टीन है राइट का, इसको हम लोग रिमूव कर सकते हैं. Frank is correct on that. Not from Frank's standpoint, that is from the biggest issue will be the decreasing the value of the property payment. I'm making more changes because he's saying what is an offer of payment. That he's saying that the biggest issue will be the decreasing the value of the property. Right. So that's not from Frank's standpoint. That is from the lawyer's standpoint. Okay. And so Frank is correct. यहाँ पे ओके हम लोग लिखेंगे क्योंकि ये उसने छोटे से गैप के बाद ओके कहा है, ठीक है. जो सेम सेंटेंस में अगर ओके या राइट आ जाए तो यू कैन रिमूव इट. उसकी एग्जांपल हमारे पास यहाँ पे है जी, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है. ये उन्होंने इस तरह से लिखा हुआ है, बट जब हम क्लीन वर्बिटम में आएंगे तो यहाँ पे उन्होंने या इस तरह के वो सारे वर्ड्स हैं वो रिमूव किए हुए हैं और सेम लाइन में ही उन्होंने चीज़ें लिखी हैं. On that. This is about the 20 millionth revision of this document so far, which is need to be point I'm eating up paper like which is need to be planned. paper like crazy here. So what is the minimum number of inches away from our property line? Hold on, just listen it again. Here. So what is the minimum number of inches? Vision of this document so far, which is need to be point I'm eating up paper like crazy here. So what is the minimum number of inches away from our property line that you would like that trench to be built? 6 inches. 6 inches. सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है तो स्टार्टिंग में हम लोग नंबर से स्टार्ट नहीं कर सकते, इसलिए 6 को मैं वर्ड्स में लिख रहा हूँ स्पेल आउट करके, जो कि हमें अलाउ है एक्सेप्शन है हमारे पास. 6 inches from the garage, which is where his survey line is, and no digging
on our side of that survey line at all. Okay. And do you think that he's going to go along with that, or is it going to be an uphill battle in court involving thousands of dollars? यहाँ पे मुझे लगता है जी कोमा आके हम लोग इसको ये ऐसे लिखेंगे, Tens of thousands of dollars. Oh dear, let's hope. यहाँ पे टेंस बिल्कुल हम लोग यूं नहीं लिखेंगे क्योंकि Oh dear, let's hope not, because then I wouldn't be able to get that Toyota Prius I've been. Tens of thousands of dollars. Oh dear, let's hope not, because then I wouldn't be able to get that Toyota Prius I've been wanting to get. I'll just get you a Lego Prius. Okay. उसने कहा I'll just get you a Lego Prius. Lego Prius मैंने सर्च किया, it's correct. And how much is this stressing you out for all our GoTranscript potential transcribers? Immeasurably. On a scale of 1 to 10. In integer number. ये उसने क्या है in integer number, ये मैं इसको कोशिश कर रहा था तो I finally Integer numbers or succeeded. ये जी integer number, ठीक है. इसी तरह आप लोग भी थोड़ा सर्च करके अपने से कोशिश करें गाइस, यू नो, जस्ट ट्राई, कीप ट्राइंग. तभी आपका इतनी ज़्यादा कमांड हो जाएगी ना इस पे कि आप लोग फिर रियल जॉब्स करते हुए भी बिल्कुल ये 2-3 मिनट की ऑडियो को आप 15-20 मिनट में करके साइड पे हो जाएंगे, राइट? or any other numbers. On a scale of 1 to 50,000. Okay, 4,999. Oh, well, that's not as bad as it could have been then, I guess. Wait, that's almost 50,000. दोबारा सुनते हैं जी ये वाला सेंटेंस. 999. Oh, well, that's not as bad as it could have been then, I guess. Okay, 4,999. Oh, well, that's not as bad as it could have been then, I guess. यहाँ पे कंफ्यूजन है जी, यहाँ पे उसने एंड आई गेस का है, आई डोंट नो, कुछ समझ नहीं आ रहा. वेल दैट्स नॉट एज बैड एज इट कुड हैव बीन. आई गेस आएगा यहाँ पे. Guess. Wait, that's almost 50,000. Well, 4,000 something is not almost 50,000, Well, compared to one, it is. I guess, unless you're talking about, you know, what's that game where you were. अच्छा, अब कई लोग मुझे कहेंगे जी यहाँ पे यू नो नहीं आएगा, लेकिन यहाँ पे उसका सेंटेंस ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया था, ठीक है. तो हम लोग यू नो से नया सेंटेंस नहीं स्टार्ट करते, इसलिए ये सेंटेंस को जोड़ने के लिए आप इसमें जो सेकंड लाइन में वो बोलेगी उसको जोड़ने के लिए यहाँ पे ये ऑब्वियसली आएगा ही आएगा मेरे अकॉर्डिंग. बाकी आप लोग को मुझसे ज़्यादा पता है, यू कैन मेक चेंजेस एज पर योर कैपेबिलिटीज. Guess. Was it The Price is Right where you couldn't go over the. Yes. I guess, unless you're talking about, you know, what's that game where you were. Guess. Was it The Price is Right where you couldn't go over. ओके जी, वॉज इट द प्राइस इज राइट, ये गेम का नाम है अमेरिका में, ठीक है. तो ये डायरेक्ट कोट कर रही है इसलिए ये डायरेक्ट कोटेशन में आएगा. The amount, so as Right, long as you, you were you have to under be it. under the amount and as close to the amount. Price is The Right, unless you're talking about, you know, what's that game where you were. Guess. Was it The Price is Right where you couldn't go over the amount, so as Right, long as you, you were you have to under be it. under the amount and as close to the amount as possible Okay. to win. क्रॉस टॉक आया है उसके बोलने में, ये है जी टाइम स्टैम्प 2 मिनट 57 सेकंड पे. फिर स्टीव के क्रॉस टॉक, उसके भी स्पीच में क्रॉस टॉक आया, वो आया 2 मिनट 58 सेकंड पे, और उसके बाद मैंने यहाँ से सेंटेंस स्टार्ट किया. And do you happen to remember the name of the current host of The Price is Right? Drew Carey. Very good. And that will carry us to the end of our interview, so thank you very much. Okay. Would you like to say anything to potential GoTranscript transcribers? Go Transcript. Thank you. This audio is used for the transcriber test at GoTranscript. ये थी गाइज आज की वीडियो, और इस पर काफ़ी टाइम लगता है यार, ठीक है. आप लोगों से रिक्वेस्ट ये है कि वीडियो को एंड तक देखा करें, और इसके साथ साथ चैनल को करें सब्सक्राइब, बेल के आइकन को करें प्रेस, ताकि आपको इसी तरह की नई वीडियोस मिलती रहें.
इसके साथ साथ गाइस वीडियो को आपने लाइक ज़रूर करना है, ठीक है। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा जी। टेक केयर, हैव ए गुड डे।